अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बिलाल अहमद तब्सरा यूके के साथ। नाज़रीन मैं मौजूद हूँ आज लाहौरी डेरा पे मैनचेस्टर में। ये एक रेस्टोरेंट है और इनकी सीटिंग कैपेसिटी है तकरीबन 20 से 25 लोगों को अंदर बैठा सकते हैं। फ़र्स्ट टाइम मैं आया था यहाँ पे, मेरे साथ मेरे दो अजीज़ हैं, उस्मान भाई और साकिब भाई। साकिब भाई की रिकमेंडेशन पर मैं और उस्मान भाई फ़र्स्ट टाइम यहाँ पर आए हैं और यहाँ का हमने जो है 3-4 चीज़ें ट्राई की हैं। एक तो हमने इनकी यहाँ पे लैम्ब कढ़ाई है जो ऑलिव ऑयल में बनी हुई है। ये मैं क्लैरिटी दे दूँ कि ऑलिव ऑयल वाली जो इनकी कढ़ाई डिफरेंट है, वो हमने ट्राई की है। दैट वाज अमेजिंग, वेरी गुड। उसके अलावा चिकन स्टीम रोस्ट हमने लिया। वाइट चने इनके हाईली रिकमेंडेड हैं, बहुत मशहूर हैं। मुझे पहले भी किसी ने रिकमेंड किया हुआ था वाइट चने के बारे में और साकिब भाई ने भी कहा था, तो वो भी खाए हैं। तो सबसे ज़्यादा हाई स्कोर जो है मैं वो तो लैम्ब कढ़ाई को दूंगा। ऑब्वियसली इनके कुलचे बहुत अच्छे हैं, लेकिन चूँकि साकिब भाई जो हैं यहाँ पे कई सालों से इधर आते रहे हैं, तो मैं साकिब भाई से कहूँगा कि वो उस पर तबसरा करें और बताएं कि वो क्या रिकमेंड करते हैं। अगर आप में से कोई लाहौरी डेरा आना चाहते हैं तो साकिब भाई प्लीज़ बताइएगा क्या कहते हैं आप। बेहतरीन किस्म की क्वालिटी का उनका किस्म का फूड होता है। यहाँ पे बड़ा ध्यान रखा जाता है। फूड हाइजीन बहुत अच्छी है और कस्टमर सर्विस इनकी बहुत बेहतरीन किस्म की है। मैं आपको यही कहूँगा कि प्लीज़ चिकन ट्राई करिए यहाँ पर। बड़ी अच्छी जगह है और इंजॉय करेंगे और ये फैमिली के लिए भी ओपन है। बड़ी अच्छी जगह है और बड़ी फ्रेंडली एटमोसफेयर है। यहाँ पर आपको पूरा ध्यान रखा जाएगा। जी नाज़रीन, ये है कोई पेट ये नहीं हो रही पे ये सारी जो है हम अपनी ओपिनियन दे रहे हैं और मकसद यही है तबसरा यूके के ज़रिए कि आपको एक रिकमेंडेशन दे सकें। रास्ता आपने खुद करना है कि आप यहाँ पे आना चाहते नहीं आना चाहते। तो मैं उस्मान भाई से कहूँगा कि वो भी फर्स्ट टाइम आज आए थे मेरे साथ, तो वो बताएं कि वो क्या कहते हैं। जी उस्मान भाई क्या कहते हैं आप? जी हम फर्स्ट टाइम यहाँ पे आया हूँ, साकिब भाई की रिकमेंडेशन पे हम आए हैं और वेरी नाइस। जो इनकी ऑलिव ऑयल में जो कढ़ाई बनी हुई थी, आखिरी बाइट तक उसका जायका बहुत बेहतरीन था। और कुलचे वाकई लाहौर की याद ताज़ा कर दी उन्होंने। जो हमने कुलचे खाया लाहौर के, हम ढूंढते रहे नहीं मिलेंगे और यहाँ आके और बहुत खुश, बहुत हैप्पी। अच्छा, चिकन स्टीम रोस्ट भी बड़ा मजे का था, बड़ा। हाँ जी बेशक, वही बहुत बेहतरीन। और उसका जो रेशा ऊपर से उतर के बेहतरीन उसका टेस्ट आ था, खट्टा सा बीच में, वो बहुत बेहतरीन था। चने भी बहुत बेहतरीन आ रहे हैं। चने बहुत बेहतरीन। हमने वैसे उसके अलावा बारबेक्यू की कोई चीज़ ट्राई नहीं की, इसलिए कि हमने ऑलरेडी हम 1-2 दिन पहले खा चुके हुए हैं। हाँ, तो इसलिए हमने आज नहीं खाई। लेकिन अगर आप लोगों में से किसी ने यहाँ का बारबेक्यू भी ट्राई किया है तो ज़रूर बताइएगा हमें। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू।